बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्ब करीम आपके गुलशन हयात को अपनी नेमतों की खुशबू से हमेशा मअतर और मालामाल रखे और खुशियों के लाजवाब खजाने के साथ अल्लाह आपकी हिफाजत करे और तमाम हाजात पूरी करे। अजहर बशीर एग्री फूड्स की जानिब से आपके लिए प्यार भरा सलाम। आज हम बनाने जा रहे हैं ब्लैक टी फॉर कफ एंड फ्लू। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। पहले हम आपको बताएंगे इसके फायदे। इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, बैड एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, दिल की सेहत के लिए बेहतरीन है, ब्लड प्रेशर को कम करने में मददगार हो सकती है, स्ट्रोक के खतरे को कम करने में मदद करती है, ब्लड शुगर लेवल को कम करने की सलाहियत रखती है, कैंसर के खतरे को कम करने में मददगार हो सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम आपको बताते हैं अज़ाए तरकीबी, तो नोट फरमा लें। रेसिपी है जी 1 कप के लिए फॉर ब्लैक टी फॉर कफ एंड फ्लू। ये नज़र काम के लिए है जी ब्लैक टी। तो इसमें जनाब पानी हमने लिया 1.5 कप, ताकि ये है जी, ताकि आधा पकने का अमल रहेगा, उसमें आधा पानी जो होता है वो तकरीबन काफ़ी पानी होता है वो खुश्क हो जाता है। तो लौंग लिए 3 से 4 अदद, ये जी, और 2 से 3 मिर्चें साबुत काली, ये हैं 2 सब्ज़ इलायची, तकरीबन 1 इंच का तकरीबन एक दालचीनी का टुकड़ा है, और छोटा सा पीस है टुकड़ा अदरक का है। ये मोटी इलायची है, लेकिन हमें डालनी नहीं है, हमने वैसे दिखाई आपको। इसके हमें 3-4 बीज लेने हैं, ये डालनी नहीं पूरी, आपने सिर्फ 3 या 4 जिसके जो अंदर खोल के अंदर से बीज होंगे वो निकालेंगे, वो डालने हैं आपने। ये तो हमने वैसे आपको दिखाने की रखी हुई है। तो ये जनाब साथ है जी ब्लैक टी, चाय की पत्ती है, ये आगे शहद है, और ये पानी है। तो अब हम शुरू करते हैं जी अल्लाह का नाम लेके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमने चूल्हे को ऑन किया है, तो अब इसमें सॉस पैन में हम डालेंगे 1.5 कप पानी, और साथ ही हम इसमें जो अशिया हैं, मिर्च, लौंग, सब्ज़ इलायची, दालचीनी, अदरक, ये डाल रहे हैं। ये जो इलायची, मोटी इलायची है, हमने ये बाहर निकाल ली है। अब हम इसको ऐसा दरमियानी आंच पे इसको पकने देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देखते हैं जी पानी खासा उबल चुका है, और माशाल्लाह ज़बरदस्त इसकी खुशबू आ रही है। तो अब इसमें हम डालते हैं जी 1/2 टीस्पून ब्लैक टी। फिर इसको हम 3-4 मिनट के लिए दम पे रख देंगे। इतनी सी डाल दें। ये रेसिपी खांसी के लिए, नज़र काम के लिए बेहतरीन है। नाक में रेशा बहता हो, खांस कर पसलियों में दर्द शुरू हो जाए, वो हज़रात रात को 1 कप ब्लैक टी तैयार करें और साथ 1 अदद देसी अंडा हाफ बॉयल लें और काली मिर्च के साथ खाएं, और कंबल लेकर सो जाएं। ये अमल 5 से 7 दिन जारी रखें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की ज़ात आपको शिफा अता फरमाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये
ब्लैक टी माशाल्लाह ज़बरदस्त तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसको स्ट्रेनर की मदद से कप में डालते हैं जी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चाय को तो हमने कप में डाल दिया है। तो अगर आपके पास शहद है तो इससे बेहतर कोई चीज़ नहीं है। तो 1 टीस्पून आप शहद डालें। अगर जिनके पास शहद नहीं है तो वो चीनी भी डाल सकते हैं, गुड़ भी डाल सकते हैं, लेकिन बेहतर यही है कि आप इसमें शहद डालें, इसकी फ़ायदे ज़्यादा अच्छी है। तो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम एक अच्छी वीडियो से फिर हाज़िर होंगे। तो आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। तो हमें इजाज़त दें। अल्लाह निगहबान।